الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه مبارک وسلم وصلی علیہ. دنیا کے تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح نور کے ساتھ میں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلیں گے حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تالیف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا ارحم الناس بالعیال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار اپنے اہل و عیال کے ساتھ نرمی فرمانے والے. درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ہے کہ جب یہ آیت کل اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربیٰ نازل ہوئی تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے بارگاہ نبوی میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی قرابت کون ہے جن کی محبت ہم پر واجب ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علی، فاطمہ اور ان کے دو بیٹے حسن حسین علیہم السلام. ہمارے ساتھ ناظرین آپ آج ضرور رہیے گا، کیونکہ آئیے مل کر اپنی تمام تر عقیدتوں کو سمیٹ کر اس عظیم الشان ہستی کا ذکر پاک کرتے ہیں جو باقر بھی ہیں، شاکر بھی ہیں، ہادی بھی ہیں، جن کے بابا جان سید الساجدین ہیں، جن کے دادا جان سید الشہداء ہیں، جن کے پردادا مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجل کریم ہیں، جو فضیلتوں کی اور رفعتوں کی اس عظیم ترین منزل پر تشریف فرما ہیں کہ 12 اماموں میں سے آپ ہی کو یہ خصوصیت حاصل ہوئی کہ آپ کا سلسلہ نسب والدہ اور والد دونوں طرف سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچتا ہے، یعنی جو ننیال سے امام حسن پاک علیہ السلام کے ہیں اور ددیال سے امام حسین پاک علیہ السلام کے ہیں. پھر شان و مقام مرتبہ یہ ناظرین کہ جن کی آمد کی بشارت خود سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی، جن کو سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سلام پہنچایا گیا، جن کی ولادت اپنے نانا جان سیدنا امام حسن پاک علیہ السلام کی شہادت کے ٹھیک 7 برس کے بعد اور اپنے دادا جان سیدنا امام حسین علیہ السلام کی شہادت سے تقریباً 3.5 برس قبل ہوئی، یعنی امام محمد باقر علیہ السلام بھی ناظرین حق اور باطل کے درمیان لکیر کھینچنے والے حسینیوں کی صف میں ننے مجاہدین کے درمیان تشریف لائے. اور یہ قدرت کا انتظام تھا ناظرین کہ اس میدان میں ننے علی اصغر علیہ السلام نے جامع شہادت نوش فرمایا اور امام باقر علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالی نے محفوظ فرمایا. پھر ذرا تصور کیجئے ناظرین کہ امام محمد باقر علیہ السلام کو اپنے بابا جان کے سائے میں 61 ہجری سے لے کر 95 ہجری تک کا زمانہ میسر آیا، جہاں وہ اپنے مقدس والد کی سیرت پاک اور ان کی زندگی کا مطالعہ کرتے رہے اور اپنی فطری اور خداداد صلاحیتوں اور ذاتی کمالات کے ساتھ ان تعلیمات سے فائدہ اٹھاتے رہے جو انہیں اپنے والد ماجد کی زندگی کے آئینے میں برابر نظر آتی تھیں. آپ علیہ السلام ہی اہل بیت کے مخصوص علوم کی کتب کے کسٹوڈین بنے، آپ علیہ السلام ہی سید الساجدین علیہ السلام کی تمام اولاد امجاد کے کفیل بنے، آپ ہی کے سر اقدس پر خاندان اہل بیت کی امامت کا سہرا سجا اور آپ ہی امامت کی سنہری لڑی کے 5ویں کڑی بنے. چونکہ ناظرین آپ ذہن میں رکھیے گا، کربلا بپا ہو چکی تھی، ظلم اور ظالم مکمل طور پہ ایکسپوز ہو چکے تھے، یزیدی اپنے انجام کو پہنچ چکے تھے، لہذا عین اسی زمانے میں امام محمد باقر علیہ السلام کو حکومت کے ظلم و تشدد کے گرفت سے کچھ آزادی نصیب ہوئی تو علوم اہل بیت علیہ السلام کا دریا پوری طاقت کے ساتھ امٹ کے سامنے آیا اور ہزاروں پیاسوں کو سیراب کرتا ہوا شریعت مطہرہ اور احکام الہی کے کھیتوں کو سرسبز بناتا ہوا دنیا میں پھیل گیا. آپ علیہ السلام کو خلق خدا کی اصلاح و ہدایت کا کچھ زیادہ موقع مل پایا. آپ علیہ السلام نے علوم و معارف کو نمایاں فرمایا اور حقائق کے احکام و حکمت و لطائف کے سربرستہ جتنے بھی خزانے تھے ناظرین وہ ظاہر فرما دیے. آپ علیہ السلام کے علمی کمالات اور علمی کارنامے اور آپ علیہ السلام کے علمی مقام کا کیا ہی کہیے کہ خود آپ کا فرمانا ہے کہ ہمیں پرندوں کی طرح زبان سکھا دی گئی اور ہمیں ہر چیز کا علم عطا کر دیا گیا، یعنی یہ وہی انت ناظرین جسے دیکھ کر دنیا آپ کو باقر العلوم کے نام سے جانتی تھی اور اسی لقب سے پکارتی تھی. بڑے بڑے معززین صاحبان علم،
नुमाया ताबईन और अजीम अल-क़द्र फुकहा आपके सामने ज़ानू तलम्मुस तय किया करते थे। अल्लामा इब्ने हजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम के इल्मी फ़ुयूज़ और बरकात और कमालात और एहसानात से उस शख्स के अलावा जिसकी बसीरत ज़ायल हो गई हो, जिसका दिमाग ख़राब हो गया हो और जिसकी तीनत और तबीयत फासिद हो गई हो, कोई शख्स इनकार नहीं कर सकता। इसी वजह से आप अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जाता है कि बाकिरुल उलूम यानी इल्म के फैलाने वाले और जामिउल उलूम है। अब मैं आपको एक बात बताऊं नाज़रीन, यही वजह और ये बड़ी तारीखी हकीकत है कि जब कैसर रोम ने अपनी मईशत की ताकत और उसकी घमंड के अंदर, उस कुव्वत के घमंड के अंदर सरवर दो जहां की तौहीन करना चाहिए, तो इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ही उस वक्त उम्मत मुस्लिमा में वाहिद हस्ती थे जो उस मुश्किल तरीन मरहले में रहनुमा और राहबर बनकर उभरे, जिन्होंने न सिर्फ कैसर रोम की जानिब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के घटिया तरीन मनसूबे को खाक में मिलाया, बल्कि उसी वक्त इस्लामी दुनिया में पहली मरतबा इस्लामी सिक्का जारी फरमाया, उसे इंट्रोड्यूस फरमाया और एक ही वक्त में नामू से रिसालत की पहरेदारी भी की और मईशत को भी संभाला और पूरी मुस्लिम दुनिया को यह रहती दुनिया तक पैगाम दे दिया कि जब गुलामी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पट्टा गले में होता है ना, तो एक ही वक्त में नामू से रिसालत की मुहाफिजत भी हो सकती है और मईशत को बचाया भी जा सकता है। आगाज़ करते हैं पीर साहब आपसे। ज़ाहिर है एक ऐसी हस्ती कि आप जितना इनका जिक्र पाक करें, आप बोलते चले जाएं, इनकी मदहोसरा जो है किसी सूरत में आप बयान नहीं कर सकते। अब ज़रा ये बताइए साहब कि ज़ाहिर है इनकी मदा इनकी सना तो हम क्या बयान करेंगे, लेकिन आइए उन नसबी अजमतों में हिस्सा डालते हैं सबसे पहले। फिर ये बताइए कि आइम्मा अहले बैत की सुनहरी कड़ी में आपका मकाम मरतबा और ख़ास तौर पर क्या कमाल बात है कि सरवर दो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपको सलाम भेजना, आपको लक़ब अता करना और फिर अल्लाह ताला ने जो आपको शख्सियत अता की कि अजीम अलकबात जो आपकी शख्सियत के साथ जुड़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारहाए सुहफ़ गुनचहाए कुदस अहले बैत नबूवत पे लाखों सलाम। बेशक आब तथीर से जिसमें पौधे जमे उस रियाज़ नजाबत पे लाखों सलाम। खून खैरुर रसूल से है जिनका खमीर, उनकी बेलौस तीनत पे लाखों सलाम। आज हम जिस अजीम बारगाह में हाज़िरी देने की सआदत हासिल कर रहे हैं, आपकी मैयत में खूबसूरत इब्तदाइया खूबसूरत अकीदत के फूल आपने पेश करके एक आज के प्रोग्राम का आगाज़ किया इस इंट्रो के ज़रिया से। ये बारगाह हुजूर नबी अकदस अथर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब और प्यारी हस्तियों में से की बारगाहों में से एक अजीम बारगाह है। बेशक और हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम की इनफरादियत और अवलियात में से ख़ास बात यह है कि अहले बैत नबूवत में से आप पहले मोहम्मद हैं। सुभान अल्लाह। यानी हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद आले बैत नबूवत में और आइमा आले बैत में सबसे पहले जिनका नाम मोहम्मद रखा गया हुजूर के इरशाद आली शान के मुताबिक, वही इलाही और लोहे महफूज के मुताबिक जो रखा गया वो हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम है। सुभान वो जो मुबारक नूर हुजूर अलैहिस्सलाम का दोनों शहजादों में कुदरत ने बाँट दिया था, हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में, वो मुबारक नूर फिर आकर हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम में मुजतमे हुआ, जमा हो गया, इस तरह के आपके वालिदे गिरामी हज़रत अली बिन हुसैन सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम हैं और वालदा माजदा सैयदना इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की प्यारी साहबजादी हज़रत फ़ातिमा बिनतुल हुसैन फ़ातिमा बिनतुल हसन है। इसीलिए आपके मुअज़्ज़ज़ अलकाबात में एक लकब जो है वो इब्नुल खैरतैन, यानी जिस हस्ती में दो खैरें जमा हो गई कि हसनी खैर भी जमा है और हुसैनी खैर भी जमा है, इसलिए आपका ये बहुत मुनफरद लकब और ये आइमा आले बैत में एक ही इब्नुल खैरतैन है। वाह वाह वाह। इनसे इब्तदा हुई इस मुबारक शान की इस अजमत की। हुजूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तमाम प्यारों के आइमा अहले बैत अथार के मुअज्जज अलकाबात उनके नाम भी बयान फरमाए थे और उसी में हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम का मुबारक नाम आपने अपने प्यारे सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़रिया से उनको बताया था। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी
طبقہ اولا میں محدثین نے انہیں شمار کیا ہے، بہت عظیم المرتبت ہستی ہیں۔ ان کے والد حضرت عبداللہ جو شہید احد ہیں کوئی معمولی شخصیت آئے ہیں۔ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، امام ابن حجر مکی علیہ رحمت اور دیگر محدثین آل سنت کے انہوں نے اپنی اپنی کتب میں اس حدیث کو سے روشنی اور زینت پائی ہے، جی وہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت جابر بن عبداللہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی خدمت بابرکت میں حاضر تھے، اور وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دن دیکھا کہ میرے آقا کی آغوش میں حضرت امام حسین علیہ السلام ہیں اور حضور انہیں بہت زیادہ پیار کر رہے ہیں، تو آپ نے مجھے مخاطب کیا اور فرمایا، جابر اللہ رب العزت میرے اس چھوٹے نواسے حسین کو ایک بیٹا عطا فرمائے گا جس کا نام تو علی ہوگا لیکن وہ اس قدر عبادت گزار ہوگا کہ زین العابدین کے لقب سے مشہور سبحان ہو جائے گا، اللہ یعنی عابدوں کی زینت اللہ، اور یوں اگر یوں کہیں کہ جس سے صفے عابدین سج جائے وہ زین العابدین ہے۔ کیا اچھا جملہ ہے۔ فرمایا اللہ اسے ایک بیٹا عطا فرمائے گا جس کا نام تو محمد ہوگا لیکن اس سے میرا علم اس طرح پھوٹے گا کہ وہ باقر کے لقب سے مشہور و معروف ہو جائے گا۔ باقر کا لغوی معنی وسعت دینے والا، کشادگی دینے والا، یعنی علوم نبوی کو ایسے بانٹے گا کہ اپنے اور پرائے سب اس بات کے معترف ہو جائیں گے کہ یہ محمد تو باقر ہیں دراصل، جو علوم نبوی کو اتنی وسعت دے رہے ہیں، اس قدر بانٹ رہے ہیں۔ اسی طرح آپ کے معزز القابات میں سے شاکر ہادی تو یہ سبھی ہیں، لیکن حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی یہ عظمت ہے کہ اللہ رب العزت نے انہیں، دیکھیں آپ نے ایک خوبصورت جملہ ارشاد فرمایا انٹرو میں، میں اس جملے کو تھوڑا آگے بڑھانا چاہتا ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ 6 ماہ کے حضرت شہزادہ علی اصغر تو جامع شہادت نوش کریں، جی جی، اور حضرت امام زین العابدین علیہ السلام بھی میدان کربلا میں بچائے جائیں اور حضرت امام محمد باقر علیہ السلام بھی بچائے جائیں۔ یہ وہ نظام ہدایت ہے قدرت کی طرف سے جسے اللہ رب العزت اپنے دین کی بقا کے لیے رکھنا ضروری سمجھتے ہیں۔ اس وجہ سے حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کو مبتلائے بخار کر کے، کیونکہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے بعد مسند امامت پہ انہوں نے جلوہ گر ہونا تھا، اور پھر حضرت امام محمد باقر علیہ السلام، حضرت شہزادہ علی اصغر کا کام قدرت کی طرف سے یہ تھا کہ انہوں نے میدان کربلا میں اپنے خون کا نذرانہ پیش کر کے دین کو بچانا تھا۔ سب سے چھوٹے مجاہد، ننے مجاہد، چھوٹا تو نہیں لفظ، ننے مجاہد انہوں نے دین کو بچانا تھا، اور حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے علوم نبوی کی ترویج و اشاعت کر کے دین کو بقا عطا کر۔ بالکل ٹھیک ہے، بہت خوبصورت تمہید۔ آئیے ذرا ڈاکٹر صاحب، اب تھوڑا سا امام محمد باقر علیہ السلام کے بچپن کے حالات کی بات کرتے ہیں۔ آپ ظاہر 61 ہجری کربلا بپا ہوئی، اور 61 ہجری سے لے کے 95 ہجری تک، یہ 35 برس کا ایک پورا اسپیل ہے جو آپ کو میسر آیا امام زین العابدین علیہ السلام کے زیر سایہ۔ ایک تو تربیت کیسے ہوئی، ایک بات، اور ظاہر ہے جن تکالیف سے یہ ٹراما کم نہ تھا۔ یہ بظاہر ایک جملے کے اندر روی میں سوال میں میں پٹ تو کر سکتا ہوں، لیکن اس کے پیچھے پوری ایک کائنات ہے صاحب کہ کربلا بپا ہو چکی ہے، تو جن تکالیف سے، جن اذیتوں سے ظاہر ہے خاندان اہل بیت گزرا ہے، وہ ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے شخصیت کے اوپر۔ یعنی 3.5 برس کا شہزادہ جو ہے، مطلب وہ اس کربلا کے میدان میں کیا کچھ دیکھ کر آیا اپنی آنکھوں سے، تو وہ ذرا وہ بتائیے۔ اور پھر ظاہر ہے بابا جان کی شہادت ہوتی ہے، پھر اس کے بعد خاندانی اور پھر امامت کی جو ذمہ داری ہیں، دونوں ہی آپ کو عطا ہو جاتی ہیں، بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنید صاحب بہت شکریہ، بہت بڑی ہستی ہیں، بہت بڑی شخصیت ہے جن کا آج ہم ذکر کر رہے ہیں۔ جنید صاحب، جو تاریخ اسلام کی بڑی ہستیاں اور بڑی شخصیات ہمارے لیے نمونہ عمل ہیں اور جن سے ہم انسپائریشن لے سکتے ہیں، رہنمائی لے سکتے ہیں، ان میں سر فہرست آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک کے بعد، صحابہ کرام کے بعد، یہ آئمہ آل بیت اطہار ہیں۔ بالکل ایسے۔ جنید صاحب، آپ یہ دیکھیں، آئمہ آل بیت اطہار سین علی مرتضیٰ سے لے کے امام حسن عسکری تک، ایک بھی ایسی شخصیت نہیں ہے جس کی موت شہادت کے علاوہ ہوئی ہو، سب شہید ہوئے ہیں۔ اللہ، یعنی یہ عظیمت کے کتنے بڑے پہاڑ تھے، جن کی کمٹمنٹ کیا تھی ان ویلیوز کے ساتھ جو قرآن و سنت نے دی، جو ذات رسالت امام نے دی، انہوں نے اپنی زندگیاں نشاور کر دی ان ویلیوز کو سوسائٹی میں اسٹیبلش کرنے کے۔ کیا کہنے، اگر وہ چاہتے تو جو ان کی پاپولیرٹی تھی، جو ان کی مقبولیت تھی،
वो पूरी सोसाइटी को आप डिस्टर्ब करके रखते थे, बिल्कुल ऐसे, लेकिन और जिस तरह चाहते जिंदगी गुजार कर सकते। उन्होंने कंप्रोमाइज नहीं किया, उन्होंने मुसीबतें सही, तकालीफ सही, लेकिन वो जो निज़ाम हिदायत था, वो जो अकदार थी, वो जो तालीमात थी, उनको अपने लहू से एस्टेब्लिश किया। बिल्कुल, और अहले बैत अथार के मैग्नेटिज्म को, मोहब्बत के मैग्नेटिज्म को इस्तेमाल करते हुए फितना और फसाद भी बपा नहीं किया। यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ, यानी उनका जब्त देखें, जब्त देखें, यानी क्या जब्त है, आपके पास तलवार हो, आप चला सकते हो, लेकिन आप तलवार कंट्रोल करके रखें। वाह, आप जलाल के बजाय जमाल को इस्तेमाल में लेते हैं। अल्लाहू अकबर, ये जो जब्त है, ये जो अजमत है, ये जो आली जरफी है, ये जो उम्मत का दर्द है, ये आपको मिलता है आले बैत अथार के अंदर। बिल्कुल ऐसा, और उनमें हजरत इमाम बाकर हैं। अच्छा जनाब साहब, जब हम आपके बचपन को देखते हैं, सावन हिजरी में आपकी इबादत होती है, मुसाइब व आलाम का मंजर तो आपने अपनी आंख खोलते ही देखना शुरू किया। ऐसा ही है, क्योंकि इमाम हसन की शहादत हो चुकी थी। बिल्कुल ऐसा है, तो आप तो ज़ाहिर मैदान करबला में मौजूद हैं ना। शहादत का जो दुख था वो तो बचपन से आपके कानों में पड़ा। जी जी, उसके बाद वाकया करबला हुआ। अच्छा, अब आप ये देखें कि उस ये तीन साल तो आपने हजरत इमाम हुसैन तकरीबन 3.5 साल उनकी तकरीबन जितना वक्त बनता है उनकी गोद में भी गुजारा, उनकी शफ़क़तों में भी गुजारा। बिल्कुल, उसके बाद का जो ज़माना है 35 साल का, वो उन्होंने हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की बिल्कुल गुजारा। अच्छा, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की शख्सियत जो थी, अब देखें जिस वक्त वाकया करबला हो गया तो उसके बाद क्या हुआ कि हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने एक तरह की खलवत अख्तियार कर ली, और आपका वक्त किस में गुजरता था? आपका वक्त गुजरता था इबादात के अंदर, लोगों की तरबियत के अंदर। जो आपके मुतवस्सलीन थे, आपके हल्के में बैठने वाले लोग थे, आपके मुहिबीन थे, उनकी तामीर और तश्कील किरदार के अंदर जे, और वो उलूम जो उन्होंने अपने अजदाद से लिए थे, इमाम पाक से लिए थे, अपने वालदे ग्रामी से लिए थे, उन उलूम के फ़रोग के अंदर, तो वो सारी चीज़ें भी हज़रत इमाम बाकर जो थे वो देख रहे थे, और वो सब कुछ उन्होंने अख़्ज़ किया, इमाम पाक से अख़्ज़ किया। यही वजह आप देखें, जब इमाम पाक की शहादत हुई, अपना ये इमाम ज़ैनुल आबिदीन का आखिरी वक्त आया, तो उन्होंने सारी जो उलूम थे, किताबें थीं, वो उनको मुंतकिल की, बिठाया, समझाया कि बेटा ये तुम्हारा वरसा है, इस वरसे को आपने लेके चलना है, और उनको इमामत की जिम्मेदारियाँ दीं। तमाम लोगों की, जो ख़ानदान के लोग थे, जो मुतालिकीन थे, उनकी तरबियत, उनकी जिम्मेदारियाँ, उनकी कफालत, उसके हवाले से हिदायत दी, और जो सबसे बड़ा सरमाया था वो ख़ानदान नबूवत के इलम का सरमाया था। वाह, अच्छा, जिसको ख़ुद हज़रत इमाम बाकर ने बयान किया, आपने फरमाया उल्लिमना मंतिकत तैर व उतीना मिन कुल्ली शय, ये वो चीज़ है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कही थी। अल्लाह, सूरह नमल है, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया था हमें इल्म दिया गया, इतना इल्म दिया गया कि हम परिंदों की बोलियाँ भी समझते हैं। हाय हाय हाय, व उतीना मिन कुल्ली शय, कौन सी ताकत है, कौन सी नेमत है जो अल्लाह ने हमें अता नहीं की। अल्लाहू अकबर, तो इमाम बाकर ने ये बात फरमाई। अब देखें कितनी जामे बात फरमाई, कुरान शरीफ की आयत है, दो बातें कह दी, फरमाया हमें इल्म भी दिया गया और उस इल्म की एग्जीक्यूशन और उसकी तासीर भी दी गई। अल्लाह, लेकिन उस तासीर को आपने इस्तेमाल कहाँ किया, जहाँ उम्मत की तामीर थी, जहाँ तामीर थी, उस तरफ इस्तेमाल नहीं किया जहाँ उम्मत पे जद पड़ती थी, चाहे उनको खुद तकालीफ से गुजरना पड़ा। तो इसलिए तो दाता गंजबख्श हज़ूर ने लिखा ना, जब उन्होंने आपकी शान बयान की, इमाम बाकर कौन है, आप फरमाते हैं इमाम बाकर वो हैं जो मामलत की दलील गालिब हैं। यानी आपने अपने कंडक्ट को कैसे रखना है, वाह, इस कंडक्ट का अगर कोई डोमिनेटिंग आर्गुमेंट हो सकता है तो वो इमाम बाकर है। यानी वही बात है कि अल्लाह ताला ने आपको जो डेजिग्नेशन अलॉट किया है, अकॉर्डिंग टू डेजिग्नेशन जो है, फिर आपने उसी अंदाज से अपने रोल को प्ले भी करना है, उससे ना नीचे आना है और यकीनन उसको किसी तौर से डैमेज भी नहीं करना है। अच्छा, अब जरा प्रोफेसर साहब एक बात बताइए, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, जाहिर है बाकरुल उलूम जिनको सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दें, तो उनकी इल्मी वसतों का फिर क्या ही आलम होगा, और हम जैसे, जाहिर मैं कम से कम अपनी बात करूं, कम इल्म और कम फहम जो हैं और लाशऊर किस्म के लोग, हम क्या उनकी ज़ाहिर इल्मी वसतों को बयान करेंगे। लेकिन वही बात है, उस मकाम और मरतबे को बयान कीजिए, उस सिफ़तों में ज़रा हिस्सा डालिए, बिलखसूस ज़रा एक वाक़ा जिसको मैं चाहता हूँ और मेरे ख़्याल नाज़रीन जो सुनने वाले हैं वो भी सुनना चाहेंगे, बड़ा वो इंटरेस्टिंग वाक़ा है कि एक राहिब का जब आपका आमना सामना होता है तो किस अंदाज से आपकी उसकी जो एक मकालमा होता है, और वो जो एक यूं कह लीजिए कि अपना सवाल और जवाब पर मबनी एक बाकायदा डिस्कोर्स है, उसने राहिब को कबूल इस्लाम पर कैसे मजबूर किया, बताइए ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाए वल मुरसलीन। जुनैद भाई, अरबी का एक मकबूला है, अल इल्मु नूरुन यन्तकिलु मिन क़ल्बिन इला क़ल्ब,
इल्म एक नूर है जो एक सीने से दूसरे सीने में मुंतकिल होता है। मदीनतुल इल्म से बाबे मदीनतुल इल्म और बाबे मदीनतुल इल्म से बाकिरुल उलूम तक ये वही नूर है जो सीना बसीना मुंतकिल होता हुआ आया है। इल्म इनके दरवाज़ों से खैरात पाता है, तदब्बुर व फरासत इनके सामने दस बस्ता हाजिर है और ज़हानत इनके सामने सर झुकाए खड़ी है और हिकमत इनसे जीनत पाती है। हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर रज़ी अल्लाह तआला अलैहि सलाम, आपके इल्मी मकाम का अंदाज़ा लगाइए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अता फरमाते हैं कि मैंने इमाम बाकर रज़ी अल्लाह तआला अलैहि सलाम के अलावा कोई नहीं देखा कि जिनके सामने उलमा का इल्म भी कम पड़ जाता। अल्लाहु अकबर। और हजरत हकम बिन उजैना जिनके अपने इल्मी दस्तरखान से कसीर तादाद में उलमा ने खोशाचीनी की, वो साइल बनकर आपकी खिदमत में हाजिर होते थे और आपसे सवाल करते थे और आपसे इल्मी इस्तिफादा करते थे। आपके उसी इल्मी जाहो जलाल के एक मंजर है कि जब आप दमिश्क से मदीना मुनव्वरा वापस आ रहे हैं तो रास्ते में आपने लोगों के एक हुजूम देखा। जब आपने उस बारे में पूछा तो पता चला कि ये लोग इसलिए जमा है कि यहाँ करीब एक राहिब का इबादत खाना है और वो साल में सिर्फ एक मरतबों से इबादत खाने से बाहर आता है और आज वही दिन है कि वो अपने उस इबादत खाने से बाहर आएगा और ये असल में आखिरी दिन था उसका उस इबादत खाने में और अल्लाह के घर में दाखिल होने का पहला दिन था। ओके। हजरत इमाम बाकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये बात सुनी तो आपको तजस्सुस हुआ, आप भी उस मजमे में तशरीफ ले आए, क्योंकि ये वो नफूस कुदसियां हैं, ये जहां भी हों हक़ा के हक और अब्ताले बातिल का जो फरीजा है वो सर अंजाम देते हैं। क्या कहें? आप उस मजमे में आकर बैठ गए। जैसे ही वो राहिब आया तो उसने चारों तरफ नजर दौड़ाई और नजर दौड़ाने के बाद उसने इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि आप हम में से हैं? फरमाया नहीं, मैं उम्मत मुहम्मदिया में से हूँ। आप उलमा से हैं या जो हला के तबके से हैं? फरमाया मैं जाहिल नहीं हूँ। कितनी बड़ी आजजी और इनका नहीं किया जा रहा। फरमाया मैं जाहिल नहीं हूँ। फिर उसने कहा कि आप कुछ सवाल पूछना चाहते हैं या मैं आपसे सवाल पूछूं? फरमाया तुम मुझसे सवाल पूछो। अब उसने चार सवाल वो किए जो उसके नजदीक मुश्किल तरीन सवाल, मुश्किल तरीन थे। उनमें से पहला सवाल उसने किया कि यह बताएं वो कौन सा वक्त है जो ना दिन के औकात में शामिल है ना रात के औकात में शामिल है। आपने फरमाया तुलू फजर से पहले का जो वक्त है, सूरज तुलू होने से पहले का वक्त, ये वो वक्त है जो दिन में शामिल नहीं है और ना रात में शामिल है और ये जन्नत के औकात में से एक वक्त है। और क्या फजीलत मजीद इसकी बयान की? इतनी बरकत वाला वक्त है, बीमारों को इस वक्त में शिफा नसीब हो जाती है, दर्दमंदों को दर्द से छुटकारा मिल जाता है, जो सारी रात सो न सके उनको इस वक्त नींद आ जाती है। और फरमाया ये वो वक्त है कि आखिरत की तरफ रगबत रखने वालों के लिए खासुल खास ये वक्त है जो ना दिन में शामिल है ना रात में। यहां जरा रुक के मैं चाहता हूं, चूंकि जाहिर सुनने वाले ये बात निकल ना जाए, बड़ी अहम तरीन बात है। इस वक्त का जो खास तौर पर इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम ने हमें बतलाया, जरा थोड़ा सा इंडोर्स भी कर दीजिए एक दो जुमलों में कि हमें चाहिए कि इस वक्त को हासिल किया करें। बिल्कुल, ये कितना कीमती तरीन वक्त है। जी बिल्कुल, ऐसे ही आम गफलत का शिकार हो जाते हैं, लेकिन ये वो वक्त है अल्लाह ताला के हुजूर मनाजात का और उसकी बारगाह में अर्ज करने का वक्त है। फिर आप दूसरा सवाल आपसे ये हुआ कि मुसलमानों का ये अकीदा है कि जो जन्नती हैं वो जन्नत में खाएं पिएंगे लेकिन कज़ाए हाजत की कोई सूरत उनको पेश नहीं आएगी। क्या लॉजिकल दलील? उसने कहा कि आप ये बताएं कि दुनिया के अंदर कोई इसकी मिसाल है? आपने फरमाया बिल्कुल इसकी मिसाल है कि जब बच्चा माँ के पेट में होता है खुराक तो उसको मिल रही होती है लेकिन कज़ाए हाजत की कोई सूरत उसको बतने मादर में पेश नहीं आती। अच्छा, उसने तीसरा सवाल ये किया कि आप ये बताएं कि जो मुसलमान है उनका अकीदा है कि जन्नत के अंदर जन्नती मेवाजात खाएंगे लेकिन वो मेवा कम नहीं होगा, दरख्तों में वो जो मेवाजात है, वो कम नहीं होंगे, खाने के बावजूद लोग इस्तेमाल करते रहेंगे कि वो असली हालत में मौजूद रहेंगे। क्या दुनिया में इसकी कोई मिसाल है? फरमाया बिल्कुल है, एक चिराग से तुम लाखों चिराग आगे जला लो वो चिराग असल चिराग है, उसकी लो तो कम नहीं होती, उसकी रोशनी तो अपनी जगह मौजूद रहती है। उसने चौथा सवाल आपसे ये किया कि वो कौन से दो भाई थे जो एक ही दिन पैदा हुए, एक ही दिन दुनिया से तशरीफ ले गए, एक की उम्र 50 साल हुई, एक की उम्र 150 साल हुई, वो कौन से दो भाई थे? फरमाया तुमने कुरान नहीं पढ़ा, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का जिक्र उसमें मौजूद है, वो और उनके भाई अजीज ये दोनों एक ही दिन पैदा हुए, 30 साल इकट्ठे रहे, उसके बाद अल्लाह ताला ने उज़ैर अलैहिस्सलाम पर मौत का कानून जारी फरमाया, 100 साल बाद दोबारा उनको जिंदगी अता की और उन्होंने फरमाया कि मैं तो एक दिन या उससे भी कम दिन में नींद की हालत में रहा, खाना उसी तरह तरोताजा मौजूद था। 100 साल बाद वो फिर 20 साल तकरीबन अपने भाई के साथ रहे, तो यूं 50 साल भाई के साथ गुजारे और 100 साल वो, तो फरमाया दोनों दुनिया से रुखसत हुए, एक की उम्र 50 साल थी, दूसरे की उम्र 150 साल थी। राहिब ने जब ये सुना तो उसने हाजरीन से कहा कि मेरी एक बात लिख लो, जब तक ये
इमाम बाकर रदी अल्लाह तआला नो हुदूद शाम के अंदर मौजूद है, मुझसे सवाल करने की जरूरत नहीं, तुम्हें कोई मसला हो तो उनसे पूछो। और फिर उसने इमाम बाकर अलैहिस्सलाम से कहा आप हाथ आगे करें, आपके इस तदब्बुर और ज़हानत और फरासत ने बताया है कि आप खानवादे रसूल से हैं और खातमुन नबीयीन की औलाद है, मैं आपके दस्ते हक परस्त पर बैत करके कबूल इस्लाम करके दायरे इस्लाम में दाखिल होता। क्या बात, क्या बात। आइम्मा अहले बैत के आसमान पर इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम का नाम ग्रामी चमकता दमकता रोज़ रोशन की तरह है और रहती दुनिया तक रहेगा यकीनन। उन्हीं की बारगाह में हदिया अकीदत पेश कर रहे हैं कि साहबजादा मोहम्मद लतीफ़ सादिक़ चिश्ती साहब फरमाते हैं कि वो बाकर उल उलूम हैं, वो पाँचवें इमाम, नस्बत से मुस्तफ़ा की मिली रिफ़त दवाम, फैज़ान इल्म लेते हैं उनसे ही खास आम, और शाख को पिलाते हैं वहदत की मय का जाम, हर समत उनके फजलो करामत की धूम है, उनके शरफ की शौकत और सितवत की धूम है, सरकार दो जहान के वो नूर ऐन हैं, औलाद मुर्तज़ा हैं वो नक्श हुसैन हैं, सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन के दिल का चैन हैं, हैं बाकिरुल उलूम इमामत का ज़ैन हैं, बाकिर सरापा नूर हैं उनका घराना नूर, दादा भी उनका नूर उनका है नाना नूर, बाकिर को हक ताला ने दी खास खूबियाँ, चेहरे से शरफ व फजल के आसार हैं आया, कुरान से मुस्तनीर है बाकिर का हर बयां, झड़ते हैं मुंह से फूल जो हैं खोलते जुबां, हैं बेशुमार अजमते बाकिर की जात में, खुलते हजार नुक्ते हैं एक एक बात में, उनसे हदीस सुनने को आए मुहद्दिसीन, सारे फकी आपके दर के हैं खोशाचीन, बातिन का इल्म सीखने आते हैं आरिफीन, चौखट पर दीद के लिए बैठे हैं आशिकीन, उनको रसूल पाक से है फखरे इंतसाब, उनको रसूल पाक से है फखरे इंतसाब, अल्लाह की बारगाह में है साजिद हैं बारियाब। आइए ज़रा प्रोफेसर साहब आखिर में फाइनली, अब जाहिर है ये इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम का तो एक ऐसा कारनामा है साहब कि रहती दुनिया तक हमें हमारी गैरत को झुंझोड़ता रहेगा कि तो ज़रा हमें अक्ल लेनी चाहिए। एक मौका और है साहब, वो बड़ा ऐसा मौका है कि जिस पर मेरा ख्याल है गुफ्तगू होनी चाहिए, और वह इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम के ख़ास तौर पर मकाम को माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला। अब जाहिर अब्दुल मलिक देखने के बावजूद भी जो है उसकी औलाद जो है, फिर वही बात अजीब काम, अब हिशाम बिन अब्दुल मलिक की हम बात करते हैं तो उसने बाकायदा आपको चैलेंज किया था ना, मतलब माज़ल्ला आपकी तस्दीक करने की कोशिश की थी, लेकिन उसको पता चल गया था कि बुनियादी तौर पर आपका मकाम मरतबा किया, तो वो जो वाक़ा वो ज़रा बताइए। फिर जाहिर आपके साथ वही जुल्म ज़्यादती का बाज़ार गर्म किया गया, वही तसलसल, वही सारे मामला, फाइनली आपकी शहादत, बताइए ज़रा। जुनैद भाई, जिस वक्त अब्दुल मलिक बिन मरवान के बाद हिशाम बिन अब्दुल मलिक तख्त पर बैठा तो इसके बाद वो अजय बैतुल्ला के लिए आया। इस दौरान उसने मस्जिद आराम में हज़रत इमाम मोहम्मद बाकर रज़ी अल्लाह तआला अलैहि सलाम को देखा तो उसके जहन में ये सवाल आया कि इनसे एक ऐसा सवाल किया जाए, मुश्किल सवाल, जिसका ये जवाब न दे सकें और लोगों के सामने इनको खिफत उठानी पड़े। अब सवाल उसने ये पूछा और किसी के ज़रिए पूछा, भेज के पूछा कि आप इस सवाल का जवाब दें कि जिस वक्त मैदान हशर के अंदर हशर वपा होगा तो आखिरी सवाल से पहले जो वहाँ लोग होंगे मैदान हशर में वो क्या क्या खाएँ पियेंगे, उनका खाना पीना क्या होगा। आपने फरमाया, जवाब में फरमाया कि वहाँ मेवादार दरख्त मौजूद होंगे और उन मेवादार दरख्तों से वो फल लेकर खाएंगे। जिस वक्त ये जवाब पहुँचा हिशाम बिन अब्दुल मलिक को, उसने कहा कि मैं इस जवाब को दुरुस्त तस्लीम नहीं करता, ये जवाब गलत है, क्योंकि वहाँ नफसी नफसी का आलम होगा, हर एक को अपनी जान के लाले पड़े होंगे मैदान अशर के अंदर, तो खाने की फ़िक्र किस को होगी, वहाँ खाने पीने का मसला हो गई ना। अब यह सवाल उनसे पूछा गया था जो आलिम जिन्नो इंस हैं और फ़कीह जिन्नो इंस हैं, और जिन्होंने खुद ये ऐलान फरमाया था कि जिन्नात भी आकर मुझसे अल्लाह अल्लाह सवाल चूंकि उनसे पूछा था, जब उनके पास दोबारा ये बात पहुंची कि हिशाम कहता है कि आपका ये जवाब गलत है, तो आपने फरमाया तुम हिशाम बिन अब्दुल मलिक से कहो तुमने कुरान नहीं पढ़ा, तुम कहते हो कि मैदान हशर में लोगों को खाने पीने की फिक्र नहीं होगी क्योंकि मामला सख्त होगा, तो उससे कहो कुरान तो ये कहता है कि जो जन्नमी है वो जन्नतियों से खाने पीने का सामान मांगेंगे, और जो जन्नती है मोमिन वो उन जन्नमियों से कहेंगे कि जन्नत की नेमतें काफिरों पर हराम की गई हैं, लिहाजा तुम्हें नहीं दी
نہیں جا سکتی. تو حضرت امام باقر نے مسئلہ کیا سمجھایا, فرمایا جہنم کا عذاب تو بڑا سخت ہے, وہ وہاں کھانا پینا نہیں بھولے تو میدان حشر کی جو سختی ہیں وہ تو اس سے کم ہے, تو لہذا یہاں کھانا پینا اس معاملے کو کس طرح ترک کیا جا سکتا ہے, لہذا کھانے پینے کی وہاں حاجت ہوگی اور جو میوہ دار درخت ہوں گے اس سے وہ کھانا پینا وہ حاصل کریں گے. اس پر جو ہشام بن عبد الملک تھا اس نے کہا کہ میں امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ان کی فہم و فراست کا میں مقابلہ نہیں کر سکتا. باقر العلوم جس بنیاد پر آپ کا لقب تھا وہ آپ کے علمی روحانی فیضان جب پھیلتا گیا تو یہ بات حکمران وقت کے لیے ناقابل برداشت تھی, لہذا آپ کو دمشق بلایا گیا, قید کیا گیا, قید خانے کے اندر آپ نے خطبہ دیا, وہ ایسا خطبہ تھا کہ جس نے قیدیوں کے اندر ایک کہرام بپا کر دیا. مشیروں نے مشورہ دیا ہشام کو کہ اگر یہ چند دن یہاں اور رکے تو معاملہ اور خراب ہو جائے گا, لہٰذا ان کو واپس مدینہ طیبہ بھیج دیا جائے. آپ کو قید خانے سے نکالا گیا, مدینہ طیبہ تو روانہ کیا گیا لیکن ساتھ ہشام نے اعلان کیا کہ راستے میں جتنے کھانے پینے کے ذرائع ہیں ان کو بند کر دیا جائے. بھوک اور پیاس کے ساتھ آپ مدینہ طیبہ کی طرف سفر جاری رکھے ہوئے تھے. دمشق کے ایک قریب ایک بستی پر آپ کو زہر دیا گیا جس سے آپ کی شہادت ہو گئی. یہ 114 ہجری تھا, زہر کی وجہ سے آپ کی شہادت ہوئی. مدینہ طیبہ آپ کے جستے ہتھکر کو لایا گیا اور راکب دوش مصطفیٰ سید الاسقیہ امام حسن مجتبیٰ اور سید سجاد امام زین العابدین علیہ السلام ان کے پہلو میں آپ کو دفن کیا گیا. آپ نے امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو وصیت فرمائی تھی آپ نے ان حکمرانوں کو پیغام دیا کہ ہماری نظر آخرت پر ہوتی ہے دنیا پر نہیں, فرمایا تین کپڑوں میں مجھے کفن دینا, ایک چادر وہی ہے جس میں میں نماز پڑھتا ہوں, ایک یمنی چادر ہے نبی علیہ السلام کی سنت ہے, اور ایک کوئی دوسری چادر ملا کر ان تین کپڑوں کے اندر کفن دے کر جنت البقیع کے اندر آپ کی تدفین ان دونوں شہزادوں کے پہلو میں کی. اللہ اکبر, بہت شکریہ, جزاک اللہ. بس دعائے کل بروز محشر اللہ تعالیٰ ذکر کرنے والوں اور ذکر سننے والوں کو امام محمد باقر علیہ السلام کی خصوصی نظر عنایت نصیب فرمائے. آمین. آئیے کتاب و شفا کی جانب آپ کو لیے چلتے ہیں. گمشدہ بچے کی بازیابی کا وظیفہ, کہ اگر کسی کا بچہ یا غلام گم ہو جائے تو ہر فرض نماز کے بعد اول و آخر 7 بار درود ابراہیمی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی یا مبدی ہو یا معید ہو کا 313 بار ورد کریں, انشاءاللہ گمشدہ بچہ مل جائے گا. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کا قول مبارک ہے کہ ایک نفع پہنچانے والے عالم 70,000 عابدوں سے بہتر ہے, عالم کی صحبت میں لمحہ بھر بیٹھنا 1 سال کی عبادت سے بہتر ہے. محمد نام ہے پیارا, لقب باقر ہے نورانی, محمد نام ہے پیارا, لقب باقر ہے نورانی, علی مولا کی نسبت سے ملی ولیوں کی سلطانی, علی مولا کی نسبت سے حقائق س
सिखाते थे वो साजिद इल्म बातिन रमज़े कुरानी सिखाते थे वो साजिद इल्म बातिन रमज़े कुरानी मोहम्मद नाम है प्यारा लकब बाकिर है नूरानी अली मौला की निस्बत से मिली वलियों की सुर